सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक बेहतरीन चीज़। तो ये देखिए, वो है चीज़ इसके अंदर। तो आज हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और इसकी टेस्टिंग भी करेंगे। चलिए फटाफट से इस चीज़ की अनबॉक्सिंग करते हैं। तो भाई साहब, पहले इसके अंदर देखते हैं कि ये क्या है। तो प्रो डॉट का एक बेहतरीन कीबोर्ड है जो कि वायर के साथ है। स्टैंडर्ड वायर कीबोर्ड प्रोडोट है, इसकी कंपनी का नाम है प्रोडोट। यहाँ लिखा हुआ है देखिए 102 कीज प्लग एंड प्ले, मतलब उसको प्लग है, तार की तरफ प्लग लगाने का है और उसको चलाना है। तो चलिए इसको खोलते हैं। ओ भाई गजब, बहुत अच्छा लग रहा है देखने के बाद। और इसको पहले साइड कर देते हैं और इसको ओपन करते हैं। ये देखिए, ये हमको मिलता है वायर, जो कि बोर्ड में लगाकर आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। बोर्ड में नहीं, ये मिलता है इसके साथ OTG। इसको आप इसमें सिंपली कनेक्ट करके और इसे अपने डिवाइस में लगाकर चला सकते हैं। तो चलिए इसे हम टेस्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये है मेरा वो डिवाइस और इस OTG को हम लगाएंगे, यहाँ पर लगाएंगे। तो देखिए, पहले इसको लगा देते हैं, एक मिनट आपको दिखाते हैं। तो लगाने से पहले आपको इस तरीके का कीबोर्ड दिखेगा अपने मोबाइल में, और थोड़ा सेट करने के बाद ये देखिए, ये खुद ब खुद हट जाएगा। अगर आप मोबाइल से करेंगे तो आपको सेटिंग करना होगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें सेटिंग में जाना है। सबसे पहले आपको उसके बाद आपको थोड़ा सा, ये देखिए, थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ लिखा होगा स्टाइलिश एंड कीबोर्ड। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ देखिए, ये दो ऑप्शन है, एक स्टाइलिश है और एक कीबोर्ड है। तो कीबोर्ड पर क्लिक करके इसे आप सिंपली यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। ये लगा हुआ है तो ओपन है मेरा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कैसा ये टाइपिंग होता है। शॉर्ट फॉर्म भी हो, तो जैसे कंट्रोल बैक स्पेस से पूरा एक बार पूरा हट जाता है पूरा वर्ड, और कंट्रोल ए से पूरा कॉपी हो जाएगा, मतलब पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। आप इसे बैक स्पेस कर सकते हैं। तो जैसे मैं इसमें कुछ लिखता हूँ, देखिए, तो ये देखिए, ये कीबोर्ड एकदम बेहतरीन तरीके से चल रहा है। इसका जो टेस्ट किए हैं वो सारे कीज एकदम अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। तो अगर आपको लेना है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस कीबोर्ड को गेमिंग में यूज़ करें तो वो भी कर सकते हैं, क्योंकि गेमिंग में सिर्फ आपको इतना पोर्शन का यूज़ होता है इस नंबर की का। तो आप यहाँ से आप नंबर लॉक करके इसे यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ से मिटाना हो तो यहाँ से बैक स्पेस सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे तो ये गेमिंग में यूज़ होता है तो इसका कोई काम नहीं है, इतना काम होता है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ लिखा हुआ है लेफ्ट राइट जंप और सिट, ये सब आपको समझना होगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस का काम है ये। तो कैसा लगा आप लोगों को ये बढ़िया सा कीबोर्ड अंडर 500 रुपीज़? अगर वीडियो अच्छा लगा हो और ये कीबोर्ड अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।